نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں کے دلوں میں خوف خدا پیدا کیا تو حضور علیہ السلام کے بعد بھی جو خلفاء راشدین ہوئے حضرت ابو بکر صدیق سے لے کر امام حسن تک، حضرت ابو بکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، عثمان غنی، مولا علی، اور حضرت علی کے بعد 6 مہینے تک حضرت امام حسن نے بھی خلافت کی، تو یہ سب لوگ اللہ سے ڈرنے والے تھے، پرہیزگار تھے، یہ وہی لوگ تھے جن لوگوں نے نہ تو اترائے زمین میں نہ تکبر کیا نہ کوئی فساد کیا، وہی لوگ تھے۔ اس کے بعد پھر ملوکیت آ گئی اسلام کے اندر، بادشاہت آ گئی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے بادشاہ ہیں اسلام کے، اور بعد میں جو لوگ ہوئے انہوں نے بادشاہت کی، خاندانوں کو نوازا، بڑے بڑے لوگوں کو وظیفے دیے، سیاسی چالیں بھی چلیں، بہت سارے جگہوں پہ فساد بھی ہوا، بڑے حالات خراب بھی ہوئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے نا میرے نبی پاک علیہ السلام کے دین کو یہ کمال دیا ہے کہ یہ دین بھی موجود رہے گا اور اس پر ہمیشہ عمل کرنے والے بھی موجود رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ایک خوبصورت انسان، بنو امیہ کی حکومت تھی، اسی میں سے ایک خوبصورت دھلا ہوا، سجا ہوا، سمرا ہوا، خوشبو والا، میٹھا بھی، ٹھنڈا بھی، پیارا بھی، نیک بھی، متقی بھی، اصول والا بھی، رسول اللہ علیہ السلام کا غلام حضرت عمر بن عبدالعزیز، اللہ تعالیٰ نے یہ مرد مجاہد پیدا فرمایا۔ آپ مدینہ شریف میں پیدا ہوئے، آپ کے جو والد گرامی تھے وہ مصر میں گورنر تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جو والدہ ہیں وہ حضرت عمر فاروق کی پوتی ہیں، تو آپ کی رگوں میں فاروقی خون بھی تھا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہ والد گرامی نے آپ کو مدینہ میں پڑھنے کے لیے چھوڑا، حضرت صالح بن کیسان ایک عالم اور محدث تھے، ان کے پاس آپ نے تعلیم پائی، اور جناب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد اگرچہ مصر میں تھے لیکن آپ کو مدینہ میں رکھا، آپ نے مکمل تعلیم حاصل کی، علم حاصل کیا، چھوٹی سی عمر میں قرآن پاک کے حافظ بھی ہو گئے۔ پھر جب بڑے ہوئے تو اللہ نے یہ موقع دیا، چونکہ خاندان کی حکومت تھی تو آپ مدینہ شریف کے گورنر بنے، اور مدینہ منورہ کے ساتھ ساتھ آپ کو طائف کی حکومت بھی ملی، مکہ مکرمہ کی حکومت بھی ملی، پھر بعض جگہ پہ تو یہ ہے کہ آپ نے خود کسی وجہ سے استعفیٰ دیا، اور بعض جگہ یہ ہے کہ سازش کر کے آپ کو معزول کیا گیا۔ لیکن حضرت عمر بن عبدالعزیز نیک بڑے تھے، پرہیزگار بڑے تھے، پر خوش لباس بھی بڑے تھے۔ خادم کو جب بھیجتے تھے نا بازار تو کہتے تھے جو سب سے مہنگا جوڑا ہو وہ خرید کے لانا، خوشبو بہترین استعمال کرتے تھے، جب گزرتے تھے تو لوگوں کو پتہ چلتا تھا کہ کوئی عام نہیں گزرا، عمر بن عبدالعزیز گزرے۔ جب تک گورنر رہے، جب تک خاندان میں رہے، ماحول اور رہا۔ سلیمان بن عبد الملک خلیفہ جب جانے لگے تو انہیں وصیت کر دی کہ میرے بعد عمر بن عبدالعزیز خلیفہ ہوں گے۔ یہاں تو لوگوں کو عہدہ ملے تو لوگوں کی کیفیت بدل جاتی ہے نا، لیکن جب حضرت عمر بن عبدالعزیز کا اعلان ہوا تو رونے لگے، ایک کونے میں بیٹھ کے رونے لگے، فرمانے لگے مجھے امید نہیں تھی کہ وہ اتنا بڑا بوجھ میرے کندھوں پہ ڈال کے چلا جائے گا، اتنے سارے لوگوں کا بوجھ، اتنے سارے لوگوں کی آزمائش۔ خیر چونکہ وصیت تھی، آپ کی بیعت لی گئی، بیعت لینے کے بعد آپ منبر پہ چڑھے تو فرمایا لوگوں میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، اگر تم میرے علاوہ کسی کو حکمران بنانا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا نہیں، آپ ہی ہمارے حکمران ہوں گے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز دنیا اسلام کے اندر ایسی مثال ہیں، اچھی طرح سمجھ لیں کہ جب حالات اب نہیں اب تر ہو گئے تھے، بد نہیں بدترین ہو گئے تھے، اور بڑے بڑے لوگوں نے عجیب ماحول گھڑ لیے تھے، اس ماحول میں آئے، لمبی نہیں 2.5 سال حکومت کی صرف، لیکن لوگوں کو حضرت صدیق اکبر کی یاد آنے لگی، لوگوں کو سیدنا فاروق اعظم کیا، آپ کی جو بیوی تھی وہ بھی بادشاہ کی بیٹی تھی، بادشاہ کی بیوی بھی بن گئی، پہلے دن اپنی بیوی سے کہا کہ اب ہم بن گئے ہیں امیر، اب ہمارے ذمے بہت ساری ذمہ داریاں ہیں،
अब हालात उस तरह के नहीं होंगे जिस तरह के पहले हुआ करते थे, अब तुम्हें मेरा साथ देना है, अपना सारा जेवर दो, मैं बैतुल माल में जमा कराना चाहता हूं। ये बड़ा मुश्किल काम होता है किसी खातून के लिए। सारा माल वहां जमा करा दिया, पहले दिन ही सारे कपड़े सपड़े हजरत उमर ने अपने खैरात कर दिए, सादा लिबास पहन लिया, और बड़ी थोड़ी गिजा घर में आती थी, बैतुल माल से थोड़ा सा वजीफा, जायदादें सारी दे दी अल्लाह के रस्ते में, गरीबों में बांट दी। एक दिन घर में तशरीफ लाए तो बच्चियों ने मुंह पे हाथ रख लिया। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज बात करते हैं तो बेटियां मुंह छुपा लेती हैं। पुत्र क्या बात है बेटे, मेरे मुंह से बदबू आ रही है, मुंह छुपाती हो? तो बच्चियां खामोश हुई। जब दोबारा पूछा तो कहने लगे, अब्बा जी जो आप खर्चा देते हैं ना, उसमें दो वक्त रोटी नहीं पक सकती। और यारो मैं आपको वक्त के अमीर की बात सुना रहा हूं, ये जो रख रखाव मैंने और आपने बना लिया है तो खर्चे इतने बढ़ा लिए कि हम उलझ गए, हमसे पूरे नहीं होते। लेकिन जिन्होंने औलादों को सादा रखा, हालात काबू में रखने में कामयाब हुए, बच गए। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जरूरत के मुताबिक जिसे अल्लाह ने रोजी दे दी वो कामयाब हो गया। लेकिन हम बहुत उलझ गए, बहुत दूर निकल गए। बेटियों ने मुंह में हाथ रखा, पुत्र क्या बात है, अब्बा जी इतने पैसे आप लाते हैं, दो वक्त की रोटी नहीं पक सकती, तो हमने प्यास से रोटी खाई है, मुंह से बदबू आ रही है, तो इसलिए आपके सामने मुंह नहीं खोला कि आपको कराहत होगी। तो तुम्हें बिन अब्दुल अजीज आंखों में आंसू तो आए, पर कहने लगे, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि जिस जगह मैं अपनी औलाद को खड़ा करना चाहता था मेरी औलाद वहां खड़ी हो गई है। ये प्यास से रोटी खा के भी शुक्र अदा करती, प्यास से रोटी खा के भी। आप यकीन करें, मेरे अब्बा जी मेरी वालदा से कहते थे कि बड़ोले में गंदम मैंने डलवा दी है, ये मेरी जिम्मेदारी थी, अब अचार का एक मर्तबान बना ले तो इंशाल्लाह गर्मियां मसला कोई नहीं। मैंने देखा है उन्हें प्याज से रोटी खाते, मैंने देखा है वो एक प्याज से रोटी खाते और प्याज रोटी के ऊपर रख लेते। और आखिर में उनका चेहरा जब हम लोग देखते तो वो कहते, अल्लाह तेरा कितना शुक्र है, सवाल नहीं करना पड़ा, गंदम भी अपनी थी, प्याज भी अपना था, घर में मैंने बच्चों के बीच बैठ के रोटी खा ली। और यूं लगता था कि वजूद भी उनका सारा शुक्रिया अदा करता है, सिर्फ जुबान नहीं। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने घर के अंदर ईद वाले दिन बेटियों ने कहा, अब्बा जी जोड़े पुराने हैं, यारो हो जाता है, बस थोड़ा सा ना तवज्जो की जरूरत है, हो जाता है, नए कपड़े लेने हैं। अब एक घर में शादी होती है तो उस घर से ताल्लुक रखने वाले हर घर में शादी समझने शुरू हो गई। लाखों रुपए का माल सिर्फ कपड़ों पे, जूतों पे और उनके लवाजमात पे लगता है, गुर्बत कैसे खत्म होगी, हालात कैसे ठीक होंगे, प्रदेश में जाने वाले वापस कैसे आएंगे, किस तरह ये माहौल ठीक होगा जब अखराजात इतने बढ़ा लिए जाएं। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की बेटियों ने कहा ईद पे कपड़े लेने, जिद की तो जनाब उमर ने अपने वजीरे खजाना को खत लिखा, फरमाया एक महीने की तनख्वाह मुझे एडवांस दे दो, बेटियों के कपड़े लेने हैं। तो जब बादशाह उमर बिन अब्दुल अजीज जैसा हो तो फिर वजीर भी नेक ही होते हैं, वजीर भी नेक। तो वजीर कहने लगा, हुजूर कुछ बातें आपसे सीखी हैं, अगर इजाजत दें तो कर लूं। कहा, जनाब करो। कहने लगे, आप एक महीने की तनख्वाह एडवांस मांग रहे हैं, आप एक महीने तक जिंदा रहेंगे? ये आपसे सीखी हुई बातें। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज कहने लगे, रब तेरा भला करे, तूने सोए हुए उमर को फिर से जगा दिया। बेटियों से आके कहने लगे, पुत्र पुराने कपड़े धो के पहन लो, अगर कपड़े धो के पहन लोगी और पहन के रब की बारगाह में खड़े होगी तो रब तो पहले ही बड़ा कबूल फरमाने वाला है, अल्लाह तो पहले ही बड़ा कबूल करने वाला है। तो साहब याद रखें, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने घर के अंदर ये माहौल पैदा किया, अपने घर के अंदर ये कैफियत आपने बनाई, बना करके सजाई। मेरे अजीज याद रखें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर इंसान अगर तवज्जो कर ले तो आसानी से मामला ठीक हो जाते हैं।
حضرت عمر بن عبدالعزیز نے خود بھی سادگی اختیار کی، آپ کے بچوں نے بھی سادگی. ہوتا یہ ہے کہ جس طرح کا حکمران ہوتا ہے نا، رعایا پر اس کے اثرات ہوتے ہیں. یہ ایک اصولی بات ہے، جس طرح کا حکمران ہو رعایا پر اس کا اس طرح کا. ولید بن عبد الملک جب حکمران تھا نا، تو اسے عمارتیں بنانے کا بڑا شوق تھا، بڑی بڑی بلڈنگیں کھڑی کرنا، بڑے بڑے محلات بنانا. تو اس زمانے میں ہر آدمی بلڈنگ کی بات کرتا تھا، ہر آدمی جو ہوتا تھا وہ کسی نہ کسی نئے مٹیریل کی بات کرتا تھا، نئے نقشے کی بات کرتا تھا. جب سلیمان بن عبد الملک حکمران بنا، تو سلیمان بن عبد الملک جو تھا اس کو شوق تھا شادیاں کرنے کا، یہ بھی شوق ہوتا ہے بادشاہوں. اس زمانے میں لوگ شادی کی بات کرتے تھے، نکاح کی بات کرتے تھے، بیاہ کی بات کرتے تھے، تو پورے ماحول کے اندر ایک چیز پیدا ہو گئی تھی. لیکن جب حضرت عمر بن عبدالعزیز کا زمانہ آیا، تو وہ راتوں کو عبادت کرتے تھے، وہ وظائف پڑھتے تھے، وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، وہ اللہ کا ذکر کرتے تھے. تو پھر ایک ماحول بن گیا جو ذکر الہی کا ماحول تھا، پھر ایک ماحول بن گیا جو تقوی کا ماحول تھا، پھر ایک ماحول مرد وجود میں آیا جو پرہیزگاری کا ماحول تھا. عام عوام بھی اللہ کے ذکر کی باتیں کرنے لگی، عام ماحول بھی اس طرح. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے سب سے پہلا یہ کام کیا کہ بادشاہی پروٹوکول ختم کرائے، ختم ہو گئے پروٹوکول. آپ نے فرمایا کوئی شاہی خاندان کا بندہ آئے تو کسی کا کوئی پروٹوکول نہیں ہے، میرا بھی کوئی پروٹوکول نہیں ہے. بلکہ آپ نے فرمایا کسی خطیب کو، کسی امام کو اجازت نہیں کہ میرا نام لے کے میرے لیے دعا کرے. سب مسلمانوں کے لیے دعا کرنا. فرمانے لگے الحمدللہ میں مسلمان ہوں، جب تم مسلمانوں کا نام لے کے دعا کرو گے تو میں بھی اندر ہی آ جاؤں گا. اضافی طور پر نام لے کے دعا کرنے سے بھی روک دیا. بلکہ ایک عورت عراق سے آئی، اس کی 5 یتیم بچیاں تھیں، تو اسے ضرورت تھی وظیفے کی. اس نے آ کے پوچھا حضرت عمر بن عبدالعزیز کا گھر کہاں، تو لوگوں نے فرمایا وہ سامنے جو ٹاٹ اور بوریے کا پردہ لٹک رہا ہے، وہ عمر بن عبدالعزیز کا گھر ہے. دروازے پہ دستک دی تو ایک عورت اندر برتن دھو رہی تھی. پوچھا السلام علیکم، امیر المومنین سے ملنا ہے. وہ کہنے لگی اس درخت کی چھاؤں میں بیٹھ جاؤ، ابھی تشریف لاتے ہیں. تھوڑی دیر گزری تو حضرت عمر بن عبدالعزیز آئے، تو کنویں سے پانی نکال کے نا، سین میں کنواں تھا، تو جو جگہ میں مٹی اڑ رہی تھی نا، گرد اڑ رہی تھی، ہوتا ہے نا عصر کے بعد لوگ پانی پھینکتے ہیں، وہاں پانی پھینکنے لگے، چھڑکاؤ کرنے لگے. تو تھوڑی تھوڑی باتیں وہ خاتون آپ سے کرنے لگی. تو وہ جو عورت آئی تھی نا، وہ کہنے لگی تم غلام سے باتیں کر رہی ہو، تمہیں پردہ کرنا چاہیے. کہنے لگے یہ غلام نہیں، یہ میرے شوہر ہیں، اور یہ امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز ہیں. کہنے لگی یہ عمر بن عبدالعزیز ہے؟ کہا ہاں یہ عمر بن عبدالعزیز ہے. تو وہ خاتون حاضر ہوئی، کھجوریں اس کو دی گئیں کھانے کے لیے. اس نے کہا حضور میری 5 یتیم بیٹیاں ہیں، مجھے وظیفہ چاہیے. جناب عمر بن عبدالعزیز نے ایک بیٹی کا نام پوچھا، ولدیت پوچھی، وظیفہ لکھا. عورت کہنے لگی اللہ تیرا شکر ہے، میری بچی کا وظیفہ لگ گیا. دوسری کا نام پوچھا، ولدیت پوچھی، عمر پوچھی، وظیفہ لگایا. اللہ تیرا شکر ہے، میری یتیم بچی کا وظیفہ. 4 بچیوں کے وظیفے عمر لکھتے رہے، خاتون اللہ کی حمد کرتی رہی. 5ویں کا لکھنے لگے تو کہنے لگی میں نے زمانہ بڑا دیکھا ہے، پر عمر بن عبدالعزیز تیری طرح کا بندہ نہیں دیکھا. آپ فرمانے لگے اب میں 5ویں کا وظیفہ نہیں لکھتا، 4 کا وظیفہ جا کے گورنر سے منظور کرا لے، اور 4 کو کہنا تھوڑا تھوڑا 5ویں کو بھی دے دے. حضور کیوں نہیں لکھتے؟ فرمایا جب تک تو حمد کے لائق رب کی حمد کر رہی تھی میں وظیفے لکھ رہا تھا، اب تو نے میری تعریفیں شروع کر دی. اپنی تعریف پر کیسے وظیفہ لکھوں؟ وہ تو حمد کے لائق ہے، اس کی حمد ہونی چاہیے، لیکن میں اپنی تعریف پر، اپنی خوشامد پر میں نہیں لکھتا. جا اللہ تعالیٰ تیری لیے بہتری کرے. وہ خاتون کہتی ہے میں وہاں سے آئی، مجھے مہینوں لگ گئے، سفر لمبا تھا، عراق پہنچی. تو عراق کے گورنر کو جب میں نے وہ روکا دیا تو ان کی چیخیں نکل گئیں، تڑپ کے روئے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگی بی بی جس نیک آدمی نے تجھے یہ لکھ کے دیا تھا نا، چند دن ہوئے ان کا انتقال ہو گیا، عمر بن عبدالعزیز پردہ فرما گئے. وہ خاتون پھر روئی، کہنے لگی یتیم بیٹیوں کا اب کیا بنے گا، اس رکے کا کیا بنے گا؟ تو آپ فرمانے لگے بی بی
जब अमीर उमर बिन अब्दुल अजीज़ जैसा हो तो गवर्नरों को भी अल्लाह कुछ तौफीक दे ही देता है। अगर उन्होंने तेरा वजीफ़ा ज़िंदगी में लिखा था तो तू फिक्र ना कर, जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा वजीफ़ा पहुँचता रहेगा। आपके गवर्नर ने लिखा कि हजरत साहब गवर्नर हाउस की इमारत कमज़ोर हो गई है, नहीं बना लूँ, तो आप फरमाने लगे तू अदल का किला क्यों नहीं बनाता, इंसाफ की दीवारें क्यों नहीं खड़ी करता। फरमाया छोड़ ईंटें लगाना, अदल व इंसाफ का किला बना। सबसे बड़ी बात यह थी कि बड़े पाबंद थे सौम सलात के, दिन को तिलावत करते, रात को इबादत करते, पंजगाना नमाज में खड़े होते, अल्लाह के खौफ की बात आती तो चिड़िया की तरह फड़फड़ाते, डरते। आपकी अहलिया कहने लगी उमर बिन अब्दुल अजीज ये कैफियत कैसे हुई। फरमाने लगे एक जहन में बात बैठ गई थी कि रब ने हिसाब पूछना है और मैंने हिसाब देना है, तो जिसको पता होना मैंने हिसाब देना है और मुझसे किसी ने हिसाब पूछना है, फिर समझें हिसाब देना है और किसी ने हिसाब पूछना है, हिसाब देना है और हिसाब। तो फरमाते हैं जब ये जहन बन गया ना कि मैंने हिसाब देना है और रब ने हिसाब पूछना है, तो बस फिर मैंने हिसाब करके रखना शुरू कर दिया। फिर मैंने कोशिश की है कि हिसाब करूं कि ना इंसाफी ना हो जाए, जुल्म ना हो जाए। एक आदमी बड़ी दूर से चल के आया, अर्ज की हुजूर आपके गवर्नर ने मेरा माल छीन लिया है, वापस नहीं करता। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह ने रुका लिखा, फरमाया मैंने तो तुझे नेक आदमी समझ के गवर्नर बनाया था और तू लोगों के माल नहीं वापस करता, फौरन वापस कर। उसके नाम जब खत लिखा तो आदमी खुश हो गया। तो आप फरमाने लगे अब ये बता तेरा आने जाने का खर्चा कितना हुआ। अर्ज की हुजूर क्या मतलब। आप फरमाने लगे एक तुझ पे जुल्म हो और दूसरा तेरे ऊपर और खर्चे डाले जाएं। देखे ना एक आदमी की जमीन पे कब्जा हो, फिर वो वकील करे, फिर वो गवाह इकट्ठे करता फिरे, फिर वो मसाइल में उलझ जाए। जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज ने हमें एक सोच अता फरमाई, फरमाया एक तेरे ऊपर जुल्म हुआ, एक तुझे इतनी तकलीफ हुई यहां आने की, और एक तेरा खर्च हुआ, बता कितने पैसे। अर्ज की हुजूर मेरा तो लाखों का माल आपने वापस करा दिया है, अब छोड़े खर्चे को। फरमाया ना भाई, ये मेरे रसूल कायनात का दीन है, इसमें हम हर शय का हिसाब करके रखेंगे। तेरा खर्च हुआ है, तेरा खर्चा हुआ है, तुझे आना पड़ा, तुझे जाना पड़ा। ओ दुनिया के मुनसफो, फैसले करने वालों, थोड़ा ख्याल तो करो कितने लोग हैं जो रोल गए बेचारे रस्तों में कचहरियों के, जो अदालतों के चक्कर लगा लगा के थक गए, जिनकी औलादें तड़प उठी, मकान बिक गए, उन्होंने अपने हकूक क्या लेने थे, उनकी तो बाकी चीजें भी चली गईं। फरमाया खर्चा बता कितना हुआ। अर्ज की हुजूर 60 दिनार तकरीबन। फरमाया इसे माले खजाना से 60 दिनार भी दो। फिर फरमाया मेरी जेब से इसे 50 और दो, ताकि ये आने जाने में मजीद रोटी खा सके, गोश्त के साथ रोटी खाए। और फिर फरमाया माफ कर देना, हुकूमत उमर बिन अब्दुल अजीज की थी पर तुझे बड़ी तकलीफ उठानी पड़ी, अजियत उठानी पड़ी। यारो इस रंग में उस शख्स ने हुकूमत की, इस अंदाज में, और सबसे बढ़कर बनू उमैया में से थे। लेकिन मेरे रसूल पाक की औलाद से जो प्यार, हुजूर की नस्ल से, किसी ने आपके सामने कह दिया, इमाम जलालुद्दीन सयूती ने इसको लिखा है, किसी ने उमर बिन अब्दुल अजीज रदी अल्लाह ताला अन्हु के सामने कह दिया यजीद अमीरुल मोमिनीन था, मोमिनों का अमीर था। फरमाया पकड़ो इस बदजात को 20 कोड़े मारो, पकड़ो इस नालायक को, इसे 20 कोड़े मारो, ये नबी पाक के खानदान के कातिल को अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। ये फतवा जनाब उमर का। मौला अली शेर खुदा की औलाद में से एक शहजादे आपके पास आए किसी काम के लिए, तो उमर बिन अब्दुल अजीज उठ के खड़े हो गए, हाथ बांध दिए, कहने लगे हुजूर सारी दुनिया मेरे पास आए, आप ना एक रुका लिख दिया करें या पैगाम दे दिया करें, इसलिए कि इस धरती पे जो कुछ भी है वो मदीने वाले रसूल का ही सदका है। हुजूर की औलाद से प्यार, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के साथ मोहब्बत। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने फलाह आमा के काम कराए, बड़े बड़े सराए बनाए, लोगों के ठहराने का बंदोबस्त किया, वज़ाइफ दिए गरीबों को, मसाजिद बनाई, मदारस बनाए, आपको मुजद्दिद कहा जाता है, नए सिरे से तजदीद की, उलमा से प्यार किया, सदकातो खैरात का एक ऐसा माहौल दुनिया के अंदर बनाया
कि लोग कहते हैं कि हम जकात देने के लिए बंदा तलाश करते थे, पर जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने में कोई जकात लेने वाला मुयस्सर नहीं आता था। एक शख्स मिला तो लोगों ने उसको इतनी जकात दी, इतनी जकात दी, इतनी जकात दी, लोग खुशहाल हो गए, इतनी जकात दी कि अगले साल वो खुद जकात दे रहा था। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने ऐसा माहौल बना के लोगों को दिया, इस तरह की नौइयत आपने लोगों को दी कि खुशहाली नजर आने लगी। जिम्मियों के, गैर मुस्लिमों के हुकूक का भी तहफ़ फरमाया। 39 साल उम्र पाई सिर्फ, नमाजें भी पढ़ गए, सदक़े भी दे गए, इबादतें भी कर गए, 2.5 साल हुकूमत भी कर गए, अल्लाह रसूल को राज़ी भी कर गए। उम्र पाई 39, पूरे 40 नहीं, 39 साल उम्र पाई, इतना कुछ कर गए। हम तो अभी इंतज़ार में रहते, हम तो अभी इंतज़ार में, इंतज़ार में। उठ फरीदा सुत्या ते दाढ़ी आ गया ही पूर, उठ फरीदा, ये सुत्या का मतलब बाबा जी ने गफलत बयान किया है, इसका मतलब ये नहीं कि सच्ची मुच्ची सोया हुआ था, कहते तू गाफल है, उठ फरीदा सुत्या दाढ़ी आ गया ही पूर, हो अग्गा नेड़े आ गया ही, पीछा रह गया ही दूर। 40 साल की उम्र में आपको जहर दे दिया गया। कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं ना हुआ, एक शख्स आया रुका लेके, उसने कहा हुजूर पिछला खलीफा मेरे नाम 20,000 दिनार लिख गया है, पर वो फौत हो गया है, तो आप ये रुका है मुझे 20,000 दिनार दे दें। आप फरमाने लगे संभाल के रख, शायद मेरे बाद वाला दे दे। रुका संभाल के रख, पर मुझसे ना उम्मीद रखना, 20,000 दिनार तो मैं 20,000 घर में दूंगा और 20,000 चूल्हे जलाऊंगा। मैं एक आदमी को इतना अमीर कर दूं और बाकी लोग देखते रहे। आपको जहर दे दिया गया। बीमार रहे, बच्चों को बुलाया, पर मैं बेटा मैं जहन्नुम से डर गया था, तुम्हारे लिए माल नहीं जमा कर सका, उस दिल निकला, शदीद अलील हो गए। वो जो आयत मैंने पढ़ी है ना, आपकी अहलिया कहती हैं कि आखिरी वक्त आपकी ज़ुबान पर वो आयत जारी हुई, तिलकत दारुल आखिरत नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्द वला फसादा वल आकिबतुल लिल्मुत्तकीन। फरमाया ये आखिरत का घर है, उन लोगों को मिलेगा जो ना ज़मीन में तकब्बुर करते हैं ना फसाद चाहते हैं। ये आयत पढ़ी और रूह परवाज कर गई। मरने से पहले, विसाल से पहले 10 दिनार या 20 दिनार दे के अपने बेटे को भेजा, फरमाया गांव में जाओ और मेरे लिए ज़मीन खरीदो कब्र के लिए, और अगर गांव वाले खुशी से दे दें तो ख़रीदना, और अगर उन्हें दिक्कत हो तो उन्हें तंग ना करना। 10 दिनार की ज़मीन ख़रीदने के लिए जब बेटा जाने लगा तो उसने कहा हुजूर कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि आपका जस्दे खाकी मदीने ले जाया जाए, और नबी पाक अलैहिस्सलाम के पहलू में आपको दफन किया जाए। आप फरमाने लगे पुत्र मैं इस काबिल नहीं हूं कि हुजूर के साथ दफन किया जाए, ना मैं इस काबिल नहीं हूं इस तरह करना, मेरे पास हुजूर के कुछ नाखून और बाल हैं, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरी कब्र में रख देना। और फिर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमाया मुझे ना सस्ता कफन देना 2 दिनार का, इससे ज्यादा कफन ना देना, 2 दिनार का कफन। हुजूर आपका माल है कुछ पड़ा हुआ तो उसमें से अच्छा कपड़ा खरीदा जा सकता है। फरमाया ना भाई, 2 दिनार का कफन खरीदना। हुजूर क्यों? फरमाया इसलिए कि अगर मैं नेक हुआ तो अल्लाह मुझे जन्नत का लिबास अता फरमा देगा, अगर मैं बद हुआ तो ये भी तो फट ही जाएगा, चीर दिया जाएगा, कब्र तोड़ देगी पसलियां, लिहाजा मुझे महंगा कफन ना देना 2 दिनार का। आपके विसाल से कुछ अरसा पहले ना आपने एक कासिद भेजा, रूम के बादशाह के पास वो गया तो वहां उसने एक अजीब मंजर देखा कि वहां एक हाफिज कुरान नाबीना आदमी कैद है, उसकी आंखें मौजूद नहीं हैं और वो चक्की चलाता है, आटा पीसता है। उस कासिद ने उसे पूछा तू यहां कब से है और ये तेरे साथ मामला कैसे हुआ? तो वो कहने लगा मुझे इन्होंने गिरफ्तार कर लिया, फिर मुझे कहने लगे ईसाई हो जा, मैंने इनकार किया तो इन्होंने मेरी आंखें निकाल दी। अब मैं सुबह शाम ये थोड़ा सा काम करता हूँ, चक्की पीसता हूँ तो रोटी दे देते हैं। वो कासिद हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के पास आया और आके कहा हुजूर एक इस तरह का मुसलमान रूम के बादशाह के पास कैद है, एक मुसलमान की तकलीफ। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने जब सुना तो रो पड़े, फरमाया वो कैद है?
और वहां कैद है और हम यहां आराम से बैठे हैं। फौरन रुका लिखा, कासी से कहने लगे वापस जा रोम के बादशाह को जाके कह के उस नाबीना कैदी को फौरन आजाद करे, वरना मैं एक ऐसा लश्कर भेजूंगा कि इतना बड़ा लश्कर भेजूंगा कि उसका पहला आदमी तेरे पास होगा और आखिरी मेरे पास होगा, और तुझे फिर वो बंदा छोड़ना पड़ेगा। तो अभी छोड़ दे, मैं तुझे पैगाम दे रहा हूं। मुकासिद कहता है जब मैं रुका लेके पहुंचा, जाहिर है बड़ा लंबा सफर होता था, आने जाने में महीनों भी लग जाते थे। कहते मैंने रुका दिया तो उसने पढ़ा, कहने लगा मेरी तरफ देख के, रुका मैंने पढ़ लिया है, उलमा उलमा को जानते हैं, ताजर ताजरों को जानते हैं, तो बादशाह भी बादशाहों को जानते हैं। पर मैं, तुम मुसलमान हो, मैं नहीं हूँ, पर इतनी तुम इस दरवेश की कदर करते हो, मैं तुम सबसे बढ़कर कदर करता हूँ। मैं इस बंदे को लश्कर लेके आने की तकलीफ नहीं दूंगा, मैं वैसे ही कैदी आजाद करने लगा, तुम ले जाओ। कहते हैं मुझे चंद दिन वहाँ रहना पड़ा, कुछ लवाजमात थे जिनके लिए रुकना पड़ा। एक दिन मैं शाह रूम के दरबार में गया तो वो तख्त से नीचे उतर के रो रहा था और उसकी हिचकी बंधी थी और उसके सीने से आवाज निकल रही थी। मैंने पूछा लोगों से क्या हुआ, कहने लगे खुद ही पूछ लो। मैंने जाके कहा बादशाह क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? तो कहने लगा आज धरती का हुस्न उठ गया है, आज सिंगार खत्म हो गया, आज धरती का हुस्न उठ गया। मैंने कहा क्या हुआ, कहने लगे उमर बिन अब्दुल अजीज इंतकाल कर गए, तुम्हारा अमीर चला गया। तो मेरे दिल में ख्याल आया, मैंने आह भरी, मैंने कहा फिर हमारे लिए क्या हुक्म है? तो फरमाने लगे वो चलता फिरता राहब था, लोगों के पास कुछ नहीं होता तो वो फकीर होते हैं, पर उसके कदमों में तो खजाने थे, पर वो फिर भी फकीर था। फरमाया उसका हुक्म अगर मैं ज़िंदगी में मानता था तो मरने के बाद भी बात मानी जाएगी, तुम्हारा कैदी भी तुम्हें वापस किया जाएगा और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की बात भी सुनी जाएगी। किसी ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक से कहा आप बड़े जाहिद हैं, आपने दुनिया छोड़ दी। फरमाया मैं तो आलिम फाजिल हो के जाहिद हूँ, जाहिद तो असल में उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ थे जो बादशाह हो के जाहिद थे। मालिक बिन दिनार भी कहते थे वो बादशाह हो के जाहिद हैं। उनका इंतकाल हुआ तो ख्वाजा हसन बसरी फरमाने लगे आज दुनिया से बेहतरीन आदमी चला गया। हज़रत सैयदना इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाया करते थे जो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का जिक्र करे रब तो उस पर भी रहमत नाजिल फरमाएगा। अरे ये तो वो शख्स है, ये तो वो शख्स है कि जब तक मौजूद था तो हुस्न मौजूद था, और आज भी इनका जिक्र करें तो अल्लाह दिलों में नूर पैदा कर देता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह तो वो नेक आदमी थे कि एक शख्स साहब से गुफ्तगू कर रहा था, सरकारी बातचीत हो रही थी तो चिराग भी सरकारी जल रहा था। उसने पूछा हुजूर चले सरकारी बात तो ख़त्म हुई, तबीयत कैसी, हाल कह? फरमाया ठहर जो, एक चिराग बंद करके दूसरा जला लिया। उसने कहा हुजूर ये क्या? आप फरमाने लगे वो सरकारी चिराग था, ये मेरा जाती है। जिस शख्स ने इतनी बारीक बीनी के साथ तकवा इख्तियार किया हो, नबी पाक से इतनी मोहब्बत की हो, दुआ करते हैं अल्लाह उन पर करोड़ों रहमतें फरमाए, अल्लाह उन पर बेहिसाब बरकतों का नज़ूल फरमाए। दो बातें हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की ज़िंदगी में हमेशा गालिब रही, एक तो दुनिया होने के बावजूद दुनिया से दिल नहीं लगा, ये दो बातें आपने याद रखनी, दिल नहीं लगाया दुनिया से। माल था, दौलत थी, पर वो इस चक्कर में नहीं पड़े कि ये महंगा जोड़ा मेरे घर क्यों नहीं, ये आला कार क्यों नहीं, अब ये वाला मैंने घर, एक ईंट पर दूसरी ईंट नहीं रखी सारी ज़िंदगी, क्योंकि वो समझते थे जिंदगी मुख्तसर है, तो 40 साल की जिंदगी में ही कमाल कर गए। और दूसरा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने हर वक्त एक चीज़ अपने जहन में रखी कि मुझे अल्लाह के सामने खड़े होना है, और वाली मन खाफा मकाम रब्बी ही जन्नतान, जो रब के सामने खड़े होने से डरता है रब उसे दो जन्नतें अता करता है। तो लिहाजा ये दो बातें हमेशा जहन में रखें, ये इतना बनाओ सिंगार हर वक्त अपने आप को सजाना, घर सवाना, गाड़ी ये वो, इतना इस चक्कर में ना पड़ें। और दूसरा एक जहन बनाएं कि दुनिया से हम लोगों को जाना है। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।